सी की तीन आवाजें हैं। पहली है सी एज ए ख साउंड। उर्दू में जैसे काफ की आवाज निकलती है ऐसे ख साउंड। दूसरा है सी एज ए सा साउंड। सीन की आवाज सी देगा। तीसरा है सी एज ए शा साउंड। शीन की आवाज सी देगा। तो इन तीनों को हम बारी बारी देखते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम है वहीदुर रहमान और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल वीएन स्लेट। आज की इस वीडियो में हम सी की साउंड्स को कवर करेंगे। इससे पिछली वीडियो में हमने ए और बी की साउंड्स को कवर किया था। अगर वो आपने वीडियोस नहीं देखी तो उनका लिंक डिस्क्रिप्शन में मौजूद है, वहां से आप उनको देख सकते हैं। सी की तीन आवाजें हैं। पहली है सी एज ए ख साउंड। उर्दू में जैसे काफ की आवाज निकलती है ऐसे ख साउंड। दूसरा है सी एज ए सा साउंड। सीन की आवाज सी देगा। तीसरा है सी एज ए शा साउंड। शीन की आवाज सी देगा। तो इन तीनों को हम बारी बारी देखते हैं। सबसे पहले है सी एज ए ख साउंड। तो ख साउंड का जो रूल है वो रूल नंबर 1 है, आफ्टर सी इफ देयर इज ए और यू देन ख साउंड। ये सी के बाद अगर ए आए, ओ आए या यू आए तो ख साउंड पढ़ेंगे। इसकी एग्जांपल देखते हैं 1 सी ए टी। तो पहला रूल क्या था, सी के साथ अगर ए लगे तो ख साउंड पढ़ेंगे। कैट, खोल, खम, इसका मतलब होता है आना। कंट्रोल, कंट्रोल उर्दू में भी इस्तेमाल। खट, अब ये देखें हमने कहा था कि ए हो या ओ हो या यू हो, तो यू के साथ खट, CUP, खप। रूल 2 है ख साउंड का, अगर सी किसी भी वर्ड के एंड में होगा तो वो ख साउंड पड़ेगी। बेसिक, अब सी एंड के ऊपर है, ख साउंड है। म्यूजिक, कार्डियक, कार्डियक होता है दिल से मुतालिक। एकेडमिक। रूल 3 है ख साउंड का, अगर सी के साथ कॉन्सोनेंट होगा तो ख साउंड होगा। एक्ट, देखें सी के साथ टी आया, टी कॉन्सोनेंट है, एक्ट। डक्ट, सी के साथ टी आया जो कॉन्सोनेंट है, डक्ट। क्लास, सी के साथ एल आया है, एल चूंकि कॉन्सोनेंट है, क्लॉस। फैक्ट, सी एज अ सा साउंड, सीन की आवाज। इफ देयर इज EIY आफ्टर सी देन एस साउंड। अगर सी के बाद ई आएगा, आई आएगा, वाई आएगा तो सीन की साउंड पढ़ेंगे, सा की साउंड पढ़ेंगे। सेंट, सी के बाद ई है, सेंट। सेंट का मतलब होता है सो में, सो। सर्टेन, सर्टेन का मतलब होता है यकीनन। सी के बाद ई आया इसलिए सीन की आवाज पड़ी जाएगी।
सी के बाद आई आया इसलिए सीन की आवाज सिटी, सिटी का मतलब होता है शहर। सर्कल, सी के बाद आई आया इसलिए सीन की आवाज पड़ी जाएगी। सर्कल का मतलब होता है गोल दायरा। सी के बाद हमने रूल का एक वो पार्ट था, अगर वाई होगा तो सीन की आवाज आएगी। साइकिल। सिस्ट, सिस्ट होती है रसोली, जिस्म के अंदर कोई गढ़ निकला हो, सिस्ट। नेक्स्ट है सी एज ए शाह साउंड। ये शाह की वो सिंबल है। उर्दू में शीन की आवाज निकलती है। इसका क्या रूल है कि सी के बाद अगर दो वावल इकट्ठे होंगे तो शाह साउंड होगी। स्पेशल, स्पेशल। अब ये देखें IAL, दो इसके साथ वावल्स हैं। सी के बाद शाह साउंड। सी के बाद दो वावल हैं। ओशन, शीन की आवाज। प्रेशियस, सी के बाद दो वावल हैं आई और ओ, इसलिए शीन की आवाज निकलेगी। प्रेशियस। रेशियल, प्रेशियस का मतलब होता है कीमती। रेशियल, ये भी देखें दो इसके बाद वावल्स हैं। रेशियल का मतलब होता है नस्ली, नस्ल से जो चीज तल्लुक रखती। अच्छा, इसमें एक्सेप्शन है। इस रूल के अंदर हमने कहा था कि दो वावल सी के बाद होंगे तो शा साउंड होगी, लेकिन ये ज़रूरी नहीं है। इसकी एक्सेप्शन में देख लें, ये कंसील। अब सी के बाद ई और ए दो वावल्स हैं, लेकिन इसको हम कंशील नहीं पढ़ेंगे, इसको कंसील पढ़ेंगे। तो सी आवाज साइलेंट भी होती है, उसको हम देख। सीजर, अब सीजर में सी साइलेंट है। साइलेंट वो वर्ड होते हैं जो लिखने में आते हैं, बोलने में नहीं आते। मसल, मसल में भी सी साइलेंट है।